Welcome everyone to one of the most special cars in the luxury car segment today, and one of the most respected, most demanding, and one of my personal favorites as well. Because I think a lot of people, jo thode se purane hai mere saath, they know the love that I have for EcoSport. This wiper blade need to be changed. So this is a 22,000 driven Audi Q5, 2014 first owner, and this is the flawless and a spotless car. And the reason I love this car because since I have been an EcoSport fan. So this is the perfect upgrade, and I also own a Q5. A lot of people don't know about it because I have not shown it more in YouTube and everywhere else. Uska bhi ek karan hai, because us gaadi ko jab maine liya to mere pe nazar lag gayi, mujhe aisa laga. So that was my second car that I bought. Hood to drive, uske andar kuch aur hi special baatein hain. But this is the more practical one, the facelifted one, the more calmer to drive, with the softer suspension, with a much better electrical steering that is softer. And the reason why I love this car are going to come in the videos. But first of all, let me tell you that it is one of the very, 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 very rare machines. Very rare machines. So ये गाड़ी मैं चला रहा हूँ, 20,000 चली, यही बहुत बड़ी बात है. Speed limit exceeded. So गीली सड़क है, and this is an SUV. So we are sitting a little tall. So what I want to show is that. किधर जाना? What I want to show you is how confidently it can be driven. खराब सड़कों पर भी कोई खड्डा नहीं है. So push kick down. Speed limit पहले off करनी पड़ेगी. इतनी गीली सड़क पर अगर आप कोई टॉल गाड़ी को ऐसे घुमाओगे या कुछ भी करोगे तो वो बिल्कुल ही स्लिप कर जाएगी, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी, कहीं ना कहीं जाके ठुक जाएगी. एंड द रीजन मैं फिर भी ये कर रहा हूँ बिकॉज this has world's best all wheel drive system, जिसको Audi का Quattro कहते हैं. तो यहाँ पर हल्की हल्की बारिश हो रही है. जस्ट अ सेकेंड, ऊपर चढ़ाना ना उस पर, नीचे राइट साइड से. So all those people who used to love EcoSport, ऊपर से रास्ता है नहीं, सीधा बाहर. So who used to love EcoSport or this compact size, इधर से नीचे जा सकते हैं. Only they will understand कि एक इस compact SUV को भगाने में, जो ऊंची भी है, compact भी है, comfortable भी है, space भी है, और अगर वो गाड़ी में power हो और grip हो तो वो गाड़ी क्या क्या और कर सकती है. सो EcoSport में जो लोगों को प्रॉब्लम थी यार कि वो छोटी है या उसमें जगह कम है, सो आई एम टेलिंग यू कि लग्जरी कार्स की ये EcoSport ही है. सो दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट कॉम्पैक्ट कार्स जिसमें आपको जगह कभी कम नहीं लगेगी, हमेशा इनफ लगेगी. इट हैज़ गॉट पैनोरामिक सनरूफ. दिस कार वॉज डिजाइन इन 2009. सो ऑटो ब्रेक अपना पार्किंग ब्रेक. चल भाई, यस यस आई नो, मैं ही गलत चला रहा हूँ. सो टायर स्किड की आवाज़ इस गाड़ी में कभी नहीं आप सुनोगे. बस जिस मर्जी स्पीड पर, जहाँ मर्जी गाड़ी मोड़ दो, स्पीड लिमिट की, जहाँ मर्जी गाड़ी मोड़ दो वहाँ मुड़ जाएगी किधर. और किसी एसयूवी को इतनी ग्रिप से चलाने को अगर आपको मिले, देयर इज नथिंग लाइक इट. डरो मत भाई, डरो मत. किधर जाना है? सीधा सीधा आगे से. सो हैप्पी की बारिश भी हो गई दिखाने के लिए. This is a perfect blend of sitting tall, being confident, having a lot of grip, then having a lot of comfort as well. And then the size of this car is so compact ki bilkul bhi overwhelming nahi hai. Kidhar? Aage se le lenge U-turn. Piche kya pada hai? And this car gives on highways around 21 to 22 km/h. This has the same 2-liter engine that comes in the A4, that comes in the A6. A4 में 2013 के बाद वाला tune, that is around 180 bhp, around 380 Nm to 400 Nm of torque. And this is the best vehicle to have this engine because this is the only place where this engine comes with a Quattro system. And I love all-wheel drive, and I've told you a lot of times why these are the most special systems in the world. और NASA भी Quattro का all-wheel drive use करता है.
जो अपने रोवर्स में भेजता है जब वो बाहर कहीं पे अपने रोवर्स जो चंद्रयान ने वो भेजा है, क्या बोलते हैं उसको, जो भी वहाँ पे जाके चल रहा होता है मार्स पे या कहीं पर भी, उनके अंदर भी ऑडी का क्वाट्रो सिस्टम यूज़ होता है। सो बहुत लोगों को नहीं पता होगा। सो ये 20,000 चली कार बिल्कुल इमैकुलेट, बिल्कुल स्पॉटलेस है, एवरी थिंग इज जस्ट नेक्स्ट टू शोरूम कंडीशन। नेक्स्ट टू भी नहीं बोलेंगे, इट इज एक्चुअली, अगर कंडीशन ही प्रोड्यूस करता है एक्चुअली शोरूम कंडीशन। शाइन भी कर रहे होते हैं इनके इंटीरियर, यूटर्न शाइन भी कर रहे होते हैं इनके इंटीरियर जब आप एक बहुत कम चली गाड़ी लेते हो। सो तभी इन गाड़ियों में मीटर बैग की टेंशन नहीं होती। एंड विद दिस इलेक्ट्रिकल सिस्टम, बिकॉज पावर हैज टू कम विद ग्रिप, बिकॉज विद ग्रेट पावर कम्स ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, एंड इफ विद ग्रेट पावर देर इज नो रिस्पॉन्सिबिलिटी। सो दिस इज द पैनोरमिक सनरूफ एंड सनलाइट हैज कम इनसाइड, जस्ट लिट द होल कैबिन, दैट लुक्स इवन मोर ब्यूटीफुल फ्रॉम बिहाइंड। अब मैं अभी क्योंकि बारिश थी इसलिए बाहर वाला एंगल उतर के लेता हूँ, एंड लेट मी टेल यू वाई दिस इज द परफेक्ट कार। सो आपको शहर के अंदर गाड़ी चलानी है, हाईवे पे गाड़ी तेज भगानी है, पहाड़ों पे जाना है, आपको कंफर्टेबली शहर में खराब रास्तों से निकलना है, फॉर एवरीथिंग दिस कार सॉल्व्स दैट पर्पस। एंड जस्ट द रीजन वाई कि कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट सबसे अच्छी है वो इसलिए ही है, बिकॉज ऑफ इट्स प्रैक्टिकलिटी, बिकॉज ऑफ इट्स फॉर्म फैक्टर, बिकॉज ऑफ इट्स एवरीडे थिंग, जो आप कंफर्ट भी यूज़ कर सकते हो, कहीं बाहर भी जा सकते हो, लग्जरी भी देते हो, सब देते हो। और जिन लोगों की, जिन गाड़ियों की रिव्यूज हम बाद में करते हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Q5 वाज वन ऑफ द फर्स्ट कॉम्पैक्ट एसयूवीज, आई नॉट इवन वन ऑफ द फर्स्ट, आई थिंक इट वाज द फर्स्ट कॉम्पैक्ट एसयूवी। सबसे पहले एक स्पोर्ट्स कार एसयूवी बनाने का दिमाग लगाया था पोर्शा ने, और उन्होंने कायन बनाई थी, जो पुरानी कायन आई थी। उसके बाद 2000 उसी कायन से उन्होंने फिर उसी चैसी से ऑडी Q7 बनी। सो ऑडी Q7 और कायन वर मोनोकॉक चैसी, जिसके अंदर उन्होंने रियलाइज करा कि एक बड़ी एसयूवी को भी स्पोर्टी बनाया जा सकता है अगर उसके अंदर मोनोकॉक चैसी दे दें और ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम दे दें। देन कायन और Q7 की चैसी को ही ट्रिम करके उन्होंने Q5 निकाली, एंड दिस वॉज इवन मच बेटर, मच फास्टर, मच ग्रिपियर, मच कॉम्पैक्ट, इधर अंदर, मच ग्रिपियर, मच कॉम्पैक्ट, मच बेटर, मच फास्टर फॉर योर एवरी डे स्पोर्टी ड्राइविंग, जिनको बहुत बड़ा साइज नहीं चाहिए। सो इवन मी, आई हैव शिफ्टेड टू अ पोर्शा, आई जस्ट वांटेड टू टेल यू दिस। सो माई Q5 इज ऑल्सो, आई एम प्लानिंग टू सेल इट, बट द थिंग इज कि दिस फॉर्म फैक्टर, बिकॉज Q5 का अगला अपग्रेड पोर्शा का ही नहीं है। बिकॉज दिस फॉर्म फैक्टर, लेफ्ट, दिस फॉर्म फैक्टर ऑफ अ कॉम्पैक्ट एसयूवी दैट इज इंजीनियर्ड सो वेल, कोई आ तो नहीं रहा, बट आई वॉन्ट टू टेल यू हाउ दिस This compact SUV form factor that is engineered so well, suspension ride quality aptly perfect, and then coupled with an all-wheel drive system giving you so much of grip, is the perfect car for everything. So अगर आपके बहुत ज़्यादा पैसे भी हों तो भी लोग एक Q5 हमेशा ढूंढते रखने के लिए। Q3 लोगों को कॉम्पैक्ट लगती है, छोटी लगती है, उसमें लग्जरी फील कम लगती है, बट इट्स वो इसका छोटा पैकेट है Q5 का, बट Q5 gives you a proper car experience. क्रेटा जितना साइज है, और क्रेटा भी लोगों को इसलिए इतनी ज़्यादा बिकती है। और ये आपने सबने देखा होगा कि बहुत हैरानगनी की बात है कि टॉप 10 कार्स इन इंडिया में, जहाँ पर इको, ऑल्टो, i10, डिजायर, स्विफ्ट, बलिनो के अंदर क्रेटा भी उस लिस्ट में, और वो इसलिए उस लिस्ट में बिकॉज ऑफ द मल्टीपल थिंग्स दैट कार कैन डू, बिकॉज क्रेटा में भी आपको कभी कमी नहीं लगती। और वो क्रेटा की खास बात नहीं है, वो उस फॉर्म फैक्टर का खास बात है। तभी बहुत लोगों ने बहुत देर करी उस फॉर्म फैक्टर की गाड़ी बनाने में, सेल्टॉस आई काफ़ी मार्केट ले गई, ग्रैंड विटारा आई काफ़ी मार्केट ले गई, ये फॉर्म फैक्टर की ही खास बात है। दैट इज़ व्हाई दिस फॉर्म फैक्टर इज वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल फॉर्म फैक्टर्स। एक सेकंड, सो लेट मी शो यू फ्रॉम आउटसाइड, थोड़ी क्लीन जगह पे चलते हैं। तो उस फॉर्म फैक्टर की लग्जरी कार ये है। तो अगर आपकी ड्राइविंग और ड्राइवेबिलिटी और सब कुछ, ड्राइव है क्या पता, ये सबको ही एक ऐसी कार चाहिए होती है जो खुद लोग चलाना चाहते हैं। सेडान के अंदर इश्यूज हैं, लंबी है, इम्प्रैक्टिकल लगती है, अपनी फीलिंग है उसमें, नो डाउट। बड़ी एसयूवी का अपना रोल है यार कि आप हर जगह नहीं लेके जा सकते, सीधे आगे खाली, हर जगह नहीं लेके जा सकते। बट आपको अगर रोज़ गाड़ी चलानी है और आपको परफेक्ट कार चाहिए उस चीज़ के लिए, लग्जरी कार दैट कैन बी डेली ड्रिवन, दैट अ गुड माइलेज, दैट अ गुड फ्यूल एफिशिएंसी, दिस इज द कार फॉर यू, एंड लेट मी टेल यू व्हाई। ऑटो हेडलैम्प, ओ ऑटो मिरर्स, ऑटो हेडलैम्प्स, और ये ऑटो डिमिंग मिरर ना स्टैंडर्ड होते हैं सब में। तो ये ऑटो डिमिंग होता है, ये ऑटो डिमिंग होता है, वो ऑटो डिमिंग होता है, ये सनशेड रखने के लिए है। एंड लेट मी टेल यू, दिस कार वाज डिजाइन इन 2009। सो द पैनोरामिक सनरूफ का एक कपड़ा आता है, सो दिस होल कम्स फॉरवर्ड, सो दिस इज अ फुल ग्लास पैनोरामिक सनरूफ। ये नहीं है कि थोड़े से है और पीछे से आपको खाली एरिया मिलेगा, यहाँ पर सामान रखने के लिए जगह, यहाँ पर सामान रखने के लिए जगह, यहाँ पर सामान, यहाँ पर 2-3 बॉटल्स रख सकते हो। दिस कार इज एक्सट्रीमली प्रैक्टिकल। एक मिनट भाई, इसको ऑन ही रख रहा हूँ मैं अभी। दिस इज द कार, दिस इज द शेप, एंड दिस इज द परफेक्ट कार। 22,000 ड्रिवन, 2014। चेक द लाइट्स, दिस इज अ फेसलिफ्टेड वेरिएंट, सो इसकी लाइट्स और स्लीक कर दी थी, एलईडीज कर दी थी, जो दूसरी हैं उनके अंदर डॉटेड एलईडीज आती हैं, नो डाउट, बट ये एक लंबी लाइनों वाली एलईडीज अलग थी। चेक द फॉर्म फैक्टर, आपको बिल्कुल भी स्पेस की कमी नहीं लगती,
एंड देन पीछे से जो उस सनरूफ का मजा है दैट इज नेक्स्ट लेवल। तो पीछे बैठ के भी आपको इन्हें लगता है यार कि मैं एक छोटी गाड़ी में बैठा हूँ, बिकॉज ये छोटी किसी भी लेवल से नहीं है। इट्स जस्ट द साइज ऑफ दिस कॉम्पैक्टनेस से बनाते हैं। जैसे पोर्शा में भी लोग बैठते हैं तो लोगों को लगता है यार कि लग तो डिजाइन से तो छोटी लग रही है बट है साली बहुत बड़ी। सिमिलरली दिस इज ऑन द सेम लेवल्स। सो दिस इज अ वेरी कंफर्टेबल एरिया टू सिट इन विद द पैनोरामिक सनरूफ। अलग लग्जरी फील है। तो आपने पीछे बैठने के लिए कार लेनी हो, रोज चलाने के लिए कार लेनी हो, फैमिली के साथ कहीं भी जाने के लिए कार लेनी हो, दिस इज द परफेक्ट कार फॉर दैट। और दो तीन चीजें और जो प्रैक्टिकलिटी के लिए सारे बोलते हैं, एक सेकेंड, इसकी ट्रे नहीं उतारूंगा बट लेट मी शो यू दिस। इसकी सीट वो करना नीचे, हेडलैम्प हेडरेस्ट वहां से भी। तो जो मैंने पहली बार Q5 ली थी, द फर्स्ट डे आई वेंट टू चैल विच इज लाइक अ स्मॉल माउंटेन टॉप नियर शिमला, और मैं पूरी रात स्नोफॉल में इस गाड़ी के अंदर सोया था। एंड दिस इज द रीजन व्हाई आई लव दैट। एक सेकंड, तो ऑल द पीपल के एंडेवर में बेड बनता है या फॉर्च्यूनर में बेड बनता है, उसको बेड नहीं बोलते, इसको बेड बोलते हैं। तो अब यहाँ पर एक गद्दा रख सकते हो या एक पतली सी मैट्रेस रख सकते हो, विच आई टुक विद मी, और पैनोरामिक सनरूफ खोल के लाइक दिस व्यू आई वॉज एंजॉइंग दैट स्नोफॉल एंड दैट इज वाई आई रियली लव दिस कार। और उस स्नो में ये 4x4 होने के कारण, क्वार्टर होने के कारण, दिस वॉज सो कम्फर्टेबल। स्नो तक में इसने एक बार भी स्किड नहीं करा, और वहाँ पर और कोई गाड़ी नहीं थी बिकॉज सारी गाड़ियाँ फंस रही थी, बहुत बुरी तरह स्नोफॉल हो रही थी। सो दिस हैज अ चार्जिंग सॉकेट हेयर, इट हैज अ चार्जिंग सॉकेट इन द मिडल, इट हैज अ चार्जिंग सॉकेट हेयर एंड देन इट हैज अ चार्जिंग सॉकेट हेयर। सो दिस कम्स विद 4 चार्जिंग सॉकेट्स, सो दैट आगे से पीछे तक कहीं पर भी आपको चार्जिंग की जरूरत हो आराम से कर सकते हो। दिस इज द फ्रंट फेशिया ऑफ द कार। दीज आर डीरल्स जो अभी बंद हो गई क्योंकि मैंने चाबी निकाल ली। दिस स्टेज लिट अप एवरी डे बिकॉज दिस अ फेसलिफ्टेड वेरियंट, इट कम्स विद क्रोम ट्रीटमेंट। इससे पिछले वाली थोड़ी बेसिक लगती है, बेसिक नहीं बोलूंगा यार, आई वुड से दैट ऑडी दिस टाइम वेंट फ्रॉम अ बुच माचो डिजाइन टू मोर स्लीक टेक्नो डिजाइन, और वो आज तक भी वो टेक्नो वाली लाइन पर ही है। आई एम ऑनेस्टली अ फैन ऑफ मोर ऑफ दैट बुच ट्रीटमेंट। आप Q7 देखो, Q5 देखो, A6 देख लो, जो मेरे पास थी जो मैं लद्दाख लेकर गया उसके बाद वाली A6 देख लो, सारी बहुत माचो और गैंगस्टर वाइब्स देती थी। तो दिस कम्स विद 235/65/17 टायर्स, मुझे देखने भी नहीं पड़े क्योंकि मुझे याद आए इसमें कौन से डलते हैं। सो वी हैव इंस्टॉल्ड न्यू ब्रांड न्यू टायर्स इन दिस, बिकॉज जैसे मैंने आपको बताया कि 20,000 चली गाड़ी में जो रबर पार्ट्स होते हैं वो हार्ड हो जाते हैं। एनीथिंग एल्स वॉज नॉट रिक्वायरिंग एनी रिफर्बिशिंग। वाइपर ब्लेड्स आई जस्ट रियलाइज्ड दे नीड टू बी रिप्लेस। और आपके लिए बता दूं कि सिर्फ 750 के वाइपर ब्लेड्स आते हैं इसके। तो जिनको लगता है गाड़ियाँ बहुत महंगी हैं, कुछ भी नहीं है। सो ऑल दीज प्लेसेज, ऑल दीज कबी होल्स टू कीप एंड एवरीथिंग, दिस इज द परफेक्ट कार एंड बेस्ट कार। सो ये आज हम डिलीवर कर रहे हैं भूपेंद्र कुमार जी को, जो रायपुर से हमारे पास आए हैं। थोड़ी देर बाद उनका कवरेज लेंगे एंड लेट मी सी कि उनको ये गाड़ी कैसे लगी। एंड एज ऑलवेज लाइक ऑल आर कस्टमर्स, उन्होंने भी सारी पेमेंट पहले कर दी है गाड़ी की, बिकॉज सो दैट वी कैन प्रोक्योर द कार। सो मेरे लिए बहुत अच्छा होता है वो रिएक्शन नोट करना, जिसके अंदर सारे पैसे देने के बाद जब फाइनली देखते हैं कि हमने पैसे दिए किस चीज़ के हैं, एंड देन दे फील वाओ यार कि दिस वॉज रियली अ गुड डील। तो वो मेरे लिए सबसे स्पेशल एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि मैं बहुत जान लगाता हूँ उनके लिए बहुत अच्छी डील ढूंढने के लिए और वो डील को ग्रैब करने के लिए, क्योंकि डील पकड़ना ही बहुत चैलेंज वाला काम है। सो लेट्स गो एंड उनकी बाइट लेते हैं। क्या हाल है जी, कैसे हो कैसे हो कैसे हो? चले चले अंदर बैठे हैं ना जी। नीचे नीचे बटन है उसके सीट के नीचे, हाँ नहीं नहीं आ जाओ बस, आ जाओ सर, आ जाओ आ जाओ। क्या हाल है जी? हाय। भूपेंद्र जी कैसे हो? थोड़ा थोड़ा वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ साथ साथ। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके भाई। मेरे से तो चलो अभी मिल रहे हैं। गाड़ी कैसी लग रही है? बहुत अच्छी लग रही है सर। आओ चलाएं। एक 22,000 चली ऑडी Q5 2014 एंड आई एम टेलिंग यू दिस इज वन ऑफ द रेयरेस्ट मशीन, बिकॉज कॉम्पैक्ट एसयूवीज, इसको लग्जरी कार की क्रेटा भी बोलते हैं, कॉम्पैक्ट एसयूवीज बहुत ज़्यादा चलाते हैं लोग और इसलिए इनको रेयर ढूंढना बहुत मुश्किल है। सेडान फिर भी मिल जाती है, दिस वॉज वेरी रेयर। और भूपेंद्र जी कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? बहुत अच्छा रहा सर, आपको बहुत गाइड, मेरे को गाइड मिला और इतनी अच्छी कार आपने मुझे दिलवाई।
आप खुश हो एकदम सर। और इन्होंने दूर बैठे पैसा डाला, मेरे पे ट्रस्ट करा, पहले गाड़ी बुक करी, 5 लाख इन्होंने पहले डालना पड़ा क्योंकि गाड़ी इतनी रेयर थी, 10 लोग खड़े थे लेने वाले, जिनसे लिए वो अलग लड़ रहे हैं कि यार आपने मेरे से डील कर ली यार, मेरे पास और भी महंगे रेट पे देने वाले हैं, बट इन्होंने बात मानी, पैसे डाले। और कैसा लगा आपको ट्रस्ट करके सब कुछ, आपने चीज देखी जिसका पैसा डाला? सर जैसा मतलब मैं आपको मतलब देखा वैसा एकदम सेम टू सेम पाया, गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है और गाड़ी बहुत अच्छी है सर, वेल कंडीशन है। क्या हुआ, गाड़ी में कोई कमी ढूंढने में भी मिली? नहीं नहीं अभी। क्या हुआ, क्या हुआ, चलो थैंक यू भी, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर, प्यार बना रहे, आपकी कोई जरूरत हो कुछ हो मैं बैठा हूँ, कुछ भी बात जरूर बताऊँ। ओके जी, फाइनली सर मैं पहुँच चुका हूँ अंबिकापुर, ये रही हमारी गड्डी। सब सर अच्छे से पहुंच गए, सब चीज़ अच्छा रहा और थैंक यू सो मच आपको, जितना आपको धन्यवाद दो उतना कम है, थैंक यू सर।